अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, देखें आज मौसम गर्मा की पहली बारिश हो रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुबह से हो रही है हल्की हल्की सी। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक इस बारिश को नफ़ा देने वाली बारिश बना दे और नुकसान देने वाली बारिश से अल्लाह पाक हम सबको महफूज रखे, अपनी रहमत वाली बारिश बरसा दे। क्योंकि इन दिनों में गंदम की फसल तैयार होती है तकरीबन। तो अल्लाह पाक तमाम किसान भाइयों को अपनी रहमत